हे दोस्तों, वेलकम बैक। मैं लेके अपना चैनल द प्लम्बर गुरु 07 से। तो आज हम दिखाने वाले हैं कि हम लोग किस तरीके से कंसील्ड सिस्टम को रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए बने रहे हमारे साथ। पहले हम इसको एक एक करके इसके सारे पार्ट को निकाल देंगे। निकालने के बाद फिर हम इसे खोलेंगे स्क्रू की मदद से, कि स्क्रू के बिना ये खुलता नहीं है। ये पुराने मॉडल का है। हे दोस्तों, वेलकम बैक। मैं लेके अपना चैनल द प्लम्बर गुरु 07 से। तो आज हम दिखाने वाले हैं कि हम लोग किस तरीके से कंसील्ड सिस्टम को रिपेयर करने वाले हैं। तो चलिए बने रहे हमारे साथ। पहले हम इसको एक एक करके इसके सारे पार्ट को निकाल देंगे। निकालने के बाद फिर हम इसे खोलेंगे स्क्रू की मदद से, कि स्क्रू के बिना ये खुलता नहीं है। ये पुराने मॉडल का है।